हेलो राम राम भाई सारा ने देख इतना तो बालक भी माँ का यूज नहीं करे जितना हमारा डॉलर मेरा करे है। मेरे है ना आज पैर में थोड़ी सी चोट लगी, मतलब मोस आ गई पैर में। अरे बाहर लकड़ू तो पैड़ी पर तो पैर रपट गया तो मैं चोट लग गई। तो मैं सागर तने बोली, मैंने कहा बेटा दो तकिए ला दे, थोड़ा सा ऊंचा हो जाएगा मेरा पैर, मैं तकिया पर धर लूँगी। मैंने यो पाँ का ये पट्टा बांध रखा मुँह माव लगा कर ने, तो मैंने कहा बेटा मैं उस पर टेक लूँगी पैर। अरे मैं कहा एक बार लिया दे तो नू कसले मैं लौट जाऊंगा, तू मेरे ऊपर पा टेक ले। ई मतलब मैं इसके ऊपर का न्यू पा टेकूंगी। ये देखो ये घूम जा रहे कैमरे, ये न्यू मैंने वो गुदड़ा मंगवाया था, मैं कल गुदड़े पर पा टेक लूँगी। तेनू कसे ना मेरे ऊपर पा टेक, जब तेरा पा ठीक होगा इब मैं इसके ऊपर पा टेकूंगी और जब यो मेरा पा ठीक होगा। देख लिया मतलब है ना माँ की तरिया हो रहा बालक गल गल नहीं, माँ के गल गल अंडा करे और माँ का कम हो जाओ गला ही लोटा करे बालक तो गल लोटागा। ये देख लो छोरा तो मैंने गोली दवाई दे कर कि तब बाहर नहीं गया, बोला मम्मी मैं बाहर जाऊँगा, मैं कहा जाया भाई। और यो नो कैसे अब तो इसके ऊपर मेरे ऊपर पा टेक ला तक ये पर गुदड़े पर मत टेक है, तेरा पा जब ठीक होगा। एक बार इस तरह मैंने न्यू कह दी थी, मेरे पाँव में बड़क लग रही थी तो मैंने बोले बेटा मेरे पाँव दाब दिए, लोट के मनी के ऊपर पाँ टेक दिए। तो मैंने न्यू कह दिए बेटा मेरे पाँव मत ही बराम हुआ जब तू लोटे हाड है। उस दिन पाँच मैं कम मैं भी न्यू कह दूँगा मेरे पाँव में नहीं हो रहा तो बाज का लोटेगा के लिए मेरे ऊपर पाँ टेक ले। तो मैंने बोले रे सागर तक या दे दे पाँ टेकूंगी, तो बाज का आया बोला मेरे पर ऊपर टेक ले। डंडा देख रहा डंडे के सारे जासू हांडू भी हूँ तो रे परे ने कति पाना टेकता धरती में कड़ी मोस आ गई। तो इसे कोई सा डॉलर है बताओ ले, कौन कह है कि इंसान में प्रेम हो जा।